हाय दोस्तों, मैं आज लेकर आया हूँ सूखी खांसी के बारे में दवा, जो हम आपको नई नई जानकारी देते हैं। अगर हमारा जानकारी से आप संतुष्ट हैं तो हमारा चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, जो कि अगला जानकारी आपके पास आ जाए। तो सब्सक्राइब करने के लिए आप सब्सक्राइब वाली बटन ये से और उसके बाद लाइक कीजिए ऐसे। हाँ, तो मैं आज हम आपको बताते हैं सूखी खांसी की दवा। ये TESQ-DX ये बहुत ही अच्छा दवा है सूखी खांसी के लिए। आपको अगर सूखी खांसी हो रहा है तो ये इस दवा को लीजिए। ये दवा बहुत ही अच्छा है, ब्लू क्रॉस कंपनी की है और ये दवा बहुत ही अच्छा है। डेक्सामेथासोन हाइड्रोक्लोराइड, ये जो 10 mg है, ये आप मेडिकल स्टोर से लेके सुबह शाम खाइए। सूखी खांसी आपको ठीक हो जाएगा। बहुत ही अच्छा आराम है इसका। रिजल्ट क्या बताएं हम आपको, बहुत ही बेहतरीन। अगर आपको सूखी खांसी हो रहा है तो ये टेबलेट आपको ज़रूर लेना चाहिए। अगर आपको